हेलो मोनालिसा जी, आपके लिए मैंने बहुत ही प्यारा सा एक शायरी बना कर लाया हूँ। यह शायरी सिर्फ आपके लिए बनाया है। तो चलिए फिर हम शायरी को बिना समय को गवाए हम स्टार्ट करते हैं। मोनालिसा जी, दिल की कोने से एक आवाज़ आती है कि दिल की कोने से एक आवाज़ आती है, हमें हर पल उनकी याद आती है। दिल पूछता है बार बार हमसे कि दिल पूछता है बार बार हमसे कि जितना हम याद करते हैं क्या उन्हें भी हमारी याद आती है, कि जितना हम याद करते हैं क्या उन्हें भी हमारी याद आती है। मोनालिसा जी, आपके लिए एक और शायरी। तुम हसीन हो गुलाब की जैसी हो, कि तुम हसीन हो गुलाब की जैसी हो, बहुत नाजुक हो ख्वाब जैसी हो, कि बहुत नाजुक हो पर ख्वाब जैसी हो। ओठों से लगा कर पी जाऊँ तुम्हें, कि ओठों से लगा कर पी जाऊँ तुम्हें, सर से पाँव तक शराब जैसी हो, कि सर से पाँव तक शराब जैसी हो। तो मोनालिसा जी, अगर आपको शायरी का एक भी लाइन अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरा वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर कीजिए।